अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इरफान आशिक व्लॉग। नाज़रीन, ये जो बाइक है इलेक्ट्रिक बाइक, इसमें जंपो का काम निकल आया है और इसकी सीलें लीक हो गई। ये आप देख सकते हैं कि ये दोनों तरफ से ऑयल लीक हो रहा है, तो लिहाजा इसे बनवाने की बेहद ज़रूरत थी। तो मैं पहुंचा यूपी में सलीम भाई की दुकान पे, नूरानी जंप मेकअप। देखें, इसकी दोनों सील निकल ली है। इसका सर्दियाँ भी हैं, सर्दियों में सील कड़क भी हो जाती है और उसमें से फिर ऑयल निकल आता है। अगर ऑयल ख़त्म हो जाए तो फिर इसकी जो रॉडें हैं वो ख़राब हो जाती हैं। तो लिहाजा जब भी सील आपकी ख़राब हो जाए तो फ़ौरन इसको मेंटेनेंस के लिए भेज दें। ये नट खोलने टोटल 7 नट होते हैं जो कि खोलने पड़ते हैं और खोलने के बाद जंपें दोनों अलग हो जाएंगी। ये सलीम भाई हैं और इनकी दुकान पर हम आए हुए हैं और इसका मेंटेनेंस का काम करवा रहे हैं। ये लैंड चलाने वाले सलीम भाई, ये इनका मोबाइल नंबर है। आप डिस्क्रिप्शन पे भी डाल दूंगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। मज़ीद बताता चलूँ, जैसे आप यूपी मोड़ पे दाखिल होंगे तो उल्टे हाथ पे पहली गली छोड़ करके दूसरी गली में है, ये सीधे हाथ पे दुकान पड़ेगी। सलीम भाई इसकी तरफ हम बढ़ते हैं और उनसे टिप्स लेते ये हैं। हमें सलीम भाई के पास आए हैं जंप बनवाने के लिए। इनसे पूछते हैं कि क्या मसला हुआ है। सलीम भाई, यार ये जंप की जो है ये इसकी क्या खराबी क्या हो जाती है? सील वगैरह क्यों लीक हो जाती है? कराची में गड्ढे इतने हैं माशाल्लाह से, इसकी वजह से चलने में जो सीलें लीक हो जाती हैं। वैसे भी इंजन में हर महीने ऑयल चेंज कराते, 6 महीने बाद इनकी सर्विस होनी चाहिए। सही है, कराची के साथ सही है। बाकी कभी परेशानी आप तो ये सील व्हील चेंज करने के पैसे कितने लेते हैं? क्या चार्जेस हैं आपके? किसी के 600 भी खर्चा आएगा, किसी 700 भी आएगा, किसी का 800 भी आएगा। सामान के ऊपर बात होती है। गारंटी वगैरह भी देते हैं? गारंटी वाला काम करते हैं आप? सामान साफ सुथरा होगा तो 6 महीने की गारंटी। अच्छा, ठीक है। टोटल सबसे ज्यादा काम क्या होता है आपके पास? ये जंप के क्या काम आते हैं आपके? सिर्फ सील वगैरह आते हैं और भी बदली जाते पीछे के जंप भी रिपेयर होते हैं, आगे के भी होते हैं। तो ये जो जंप रिपेयर करते हैं तो इसमें आप क्या क्या काम करते हैं? सील सिर्फ चेंज करते हैं? सील है, आयल है, अच्छा, सर्विस है, धोना गलाना सब है। अच्छा, ठीक है, सही है। तो ये पहले ही मेरे ख्याल से शहर पैलेस लिखा हुआ, उसके सामने वाली गली में है। अब तो ये पहले था ना वो, हाँ खत्म हो गया है। ये इनकी दुकान है नाज़रीन, जो कि नूरानी जंप मेकर के नाम से मशहूर है। और यहाँ लोग आते हैं, मैं आपको एड्रेस आपको बता दूंगा, आप इनसे कांटेक्ट कर लीजिएगा। ये इनका कांटेक्ट नंबर है। सलीम भाई होते हैं यहाँ पे। और कराची के हिसाब से चल जाए साल बड़ी बात है। रोड रास्ते सही नहीं है ना आजकल। कराची है, जगह जगह गड्ढे हैं। अपनी तरफ से कोशिश ही कर सकता हूँ। ये अगर नहीं करवाए काम तो क्या नुकसान होगा? वो भी ये रॉडे कर लिया था। अच्छा, है ना, रॉडे कर लिया। ये देखें, ये टीम एक से सील को पास। अच्छा, ये मसला होता है ये बाइक अभी मैंने बदली करी है। अच्छा, फिर ये ज्यादा खर्चा आया था? कितना खर्चा आया था ये? कम से कम 1200-1300 1400 रुपये का खर्चा है एक घंटे का। मैंने आपने मार दिया ना, मैंने कपड़ा मार के चेक खराब हो तो चेंज करना का रोक दे, चलने वाला तो करना 2 महीने पहले डाला था ना। चलो आप करेंगे।
ये क्या चीज निकली है? कट गया है? अच्छा लॉक है ये, इनके ऊपर लॉक होता है। ताकि सील ना निकले। हाँ, तो पहले आपने तो ये सील खोली, इसमें से सील निकालने के बाद ये लॉक निकाला। अभी खोलूंगा वो जो भी खोलूंगा। अच्छा, अभी सील निकली नहीं है, अब इसके बाद फिर ऑयल निकलेगा। सेफ्टी के लिए रबड़ है, ये मिट्टी अंदर ना जाए। अच्छा ठीक है। सेफ्टी के लिए रबड़। वो होएगा ना जल्दी रबड़ देगा। नहीं, ये इसमें ऑयल दूसरा डालते हैं नया बिल्कुल। जी हाँ, हो गया सर, आपका अंडा रखा हुआ मिल गया। निकाल के पेट्रोल में ले जाएगा जी, अपने पास है थोड़ा सामान का इनका साफ है। नहीं टेक नहीं दे रहा। पूरा खाली हो है ना। नहीं वो जो एल वाली जो वो है, क्या बोलते उसको, एल सील खोला इससे। हाँ, अभी फिर निकालूंगा तो जम खोल ही रहा हूँ। ये तो फोन है, अब इसको सील में लेंगे। क्या दी ये वाली भी, ये जो है तो इसका ऑयल बाहर आया था। तो ये सील लीक हुआ, इसी वजह से ऑयल निकला है बाहर। हाँ, ये सील मेन मसला खराब यही हो है। गई मेन ये सील खराब अच्छा। हो गई है। हो गई। हाँ वो इतना नहीं है। अच्छा, सारे निशान आपने खत्म कर दिए। क्या आते हैं सफाई नहीं होती ना, कपड़ा नहीं लगता इसलिए। इसीलिए सफाई होती है तो। ये कपड़ा किसने लगा रहा है इस पे? वो मट्टी ना जाए। अच्छा। अच्छी से हो जाएगा। तो मट्टी जो है ना, ये आपके लिए हो रहा ये पैकिंग हो रहा अब। ये है। ऑयल बाद में डालेंगे, आखिर में डालते हैं। आगे में जब कंप्लीट हो फिटिंग आएगी, आगे आएगा काम ना आप। ये वही सिल लग गई दोबारा। नहीं चलेगी। अच्छा, ये लॉक वही लगा है। लोग कोई लगा नहीं डलता। ये वही सिल है या दूसरी है? नहीं लगेगी, ये तो हो सकता ही है। अच्छा, ये वही लगती है। ये तो ऊपर की नहीं, जो अंदर वाली लीक हुई थी वो चेंज कर दिया ना। चेक कर रहा हूँ कि एक करके
तीन आपको गिरीश नजर आएगी, नजर आ रही है गिरीश। हाँ सही है। ये जेन्युइन सील है, ये देखिए अंदर जो लोकल सील दिखाऊं आपको। दिखा, लोकल भी दिखा है। लोकल इसके अंदर गिरीश नहीं है। वो गिरीश से क्या फर्क पड़ता है? ये कंपनी की गिरीश लगी है, डंडे पे लगती है। वो देखिए गिराई। अभी आपके पास सील आ गई। हाँ लगा के लगा। इसमें वाली दो थे। आपके लिए कुछ पेट्रोल निकाला था आपकी गाड़ी में ही। अच्छा, पेट्रोल भी लगाना लगता है इसमें? सफाई हो जाती है ना ये सही तरीके से। जब एक चीज मिल गई वाइट हो जाती है। तो पेट्रोल से क्या साफ किया आपने? ये पूरा आपके जम की सर्विस के लिए जो इंजन नहीं जो होते हैं। हाँ वैसे ही इसको बोल सकते हैं। ये हर गाड़ी में लगाते हैं आप ये लकड़ी? ये हर किसी में नहीं लगता, इसमें टेप आता है, इसमें लगता है। इसमें टेप आया है ना आपकी गाड़ी में, जो पही जो रबड़ आई है ना इसमें लगता है। अच्छा, 25 से 30। तो हर गाड़ी में लगता ही नहीं वैसे ये? इसमें जो आया ना टेप जो आपके ऊपर से जो अच्छा, लगते थे। पहले तो वो आता था ना गोल, वो तो इसमें आता है बड़ी वाली गाड़ी में। यामा हुआ है। 150 में। नहीं जैसे उस पर भी लगा हुआ है, वो गोल सिलेंडर टाइप का लगा हुआ है ना, 70 पे भी वो। नहीं, वो तो टेप लिपटा हुआ है इसमें। अच्छा। ये टेप आएगा। कितने साल तक कितना टाइम हो गया काम करते हुए भाई? हाँ 7 साल हो गए भाई। यही काम कर रहे हो जम का ही? कौन कौन सी गाड़ी के जम बना लेते हो? 150 हो गई, YBR हो गई, 200 हो गए। अच्छा सलीम भाई, दुकान की टाइमिंग क्या है आपके? मेरी सुबह 6 बजे से लेके रात को 8 बजे तक। अच्छा, और छुट्टी किस दिन करते हैं? जुम्मा छुट्टी। जुम्मे को छुट्टी होती है। ये ऑयल कौन से डाल रहे हैं इसमें? जो इंजन में डलता है वो ऑयल डाल रहे हैं? ये जंपो का अलग आएगा। अच्छा, मिक्स करके। इंजन वाला आएगा, ये हम गार्डन से लेके आते हैं। सुनना है आप? अच्छे मामू के नाम से पहले भांजा काम करता था, मेरा मामू मामू बोलता था, सभी मामू बोले। आपको भाई की भाई के नाम से, मामू के नाम से। मैं भाई लाइक करूंगा आपको, कमेंट भी करूंगा, फॉलो करूंगा, सब्सक्राइब। लगा दूं भैया? लगा। ओके ओके सर। ये काम कॉन्फिडेंस लूज हो जाएगा इसका। यार आप अरे जहाँ भी भाई के अंदर जो है ना वो अटक चल जाती है। आपकी दुकान पे आता हूँ मैं, कभी डरता हूँ किसी को। ये क्या लूज हो गया जो उसको वहाँ पे तोड़े?
सेटिंग कर रहे हैं। सलीम भाई आपकी दुकान कब से है ये यहाँ पे? और कम से कम 25 से भी ऊपर ही होता है, 26। अच्छा, जी आइएगा फोन, हाँ अंदर की भी लेंगे, लाइट नहीं है ना, कोई मसला नहीं, लाइट की क्या बात है। पीछे राम स्वामी का ये जम रखे हैं ना, ये भी आ गए सब है। ये सलीम भाई पिछले जम के कितने पैसे लेते हैं जो स्प्रिंग वाले होते हैं, इनके क्या ये बनते भी हैं नहीं बनते ये? इसके अगर बनने वाले होते हैं, सेटिंग होने वाले होते हैं, 300 रुपया खर्चा आया था। इसका पंप खराब होता था, 1200-1300 रुपया खर्चा आया था। अच्छा अच्छा, आपके पास सारा सामान है कि अगर कोई मसला हो जम का, नए जम भी अवेलेबल हैं और सामान का भी कोई मसला हो, सब चेंज हो जाता हो है? जाता यानी यहाँ आने के बाद किसी चीज के बाहर जाने की जरूरत ही नहीं किसी शॉप में भी? चीज वही तो आपको देंगे, नहीं होगी तो मना करेंगे। ठीक है जी, ठीक है। यानी स्टार्ट में ही मना कर देंगे ना आप? ऐसा तो नहीं कि आप बोले जाओ, बाल दुकान वाले कहते हैं कि भाई ये चीज नहीं हमारे पास, जाओ उधर जाओ, आगे से लेकर के आओ। मौजूद होगी तो आपको लाजमी देंगे, नहीं होगी तो आपको बोलेंगे आप बात करो। 10 का ब्रेक में डबल के ब्रेक है। कलच भी इस गाड़ी के अंदर है। देखने के लिए कलच भी और ऊपर वाले में लगा था, ये इसमें टोटल कितने नट होते हैं खोलने के लिए? 3 नट खोलने पड़ते सिर्फ। एक ये वाला नट हो गया, एक ये वाला नट हो गया और एक ये वाला नट हो गया। 4 मरगाड़ के होते हैं, एक व्हील का, 2 ऊपर के और 2 साइडों के। दोबारा बताइएगा कितने नट होते हैं? 4 मरगाड़ के, हाँ एक व्हील का, हाँ 2 साइडों के और 2 ऊपर के। अच्छा, टोटल कितने नट हो गए? 7 नट खोलने पड़ते हैं, तब जाके जम बाहर आता है। यार ये बनवाने के बाद या बंदा बाइक ले तो क्या एहतियात करनी चाहिए कि जम जो है वो ज्यादा अरसे तक का चलेगा? क्या करना चाहिए एहतियात? दिया कपड़ा मारते रहिएगा। अच्छा, हाँ, और ताकि मट्टी अंदर ना जाए, सील को मट्टी फाड़ दी। अच्छा ये वजह है। हाँ। ये जो वॉश वगैरह करवाते हैं गाड़ी, तो क्या उसकी वजह से भी जंपें खराब होती हैं? वॉश गाड़ी धुलवाते जो है वॉश करवाने से भी होती है, क्योंकि आयल में पानी चल जाता है, आयल कीचड़ वाला हो जाता है। और जैसे बारिश के दौरान में जंग लग जाता है और ये सब, तो ये सारी चीजें जम को खराब कर देती है। ये 4 नट है इसके जो है वो। क्या नाम है भाई आपका? अली रजा भाई। और आपका क्या नाम है भाई? मोहम्मद अवेज भाई। ये 2 भाई हमारे जो माशाल्लाह काम कर रहे हैं बड़े ध्यानदारी से, मेहनत से। ये आप टायर फिट करेंगे। ज्यादा नहीं बोलना, फिर ज्यादा करे यार। ये तुमने खोला है क्या इसका मीटर का केबल? नहीं, वो निकल गई। खाली करो। देख रहे हैं ना, कल ही लगाई है ये मीटर की केबल मैंने। हाँ। अंदर और जाएगी, ये लॉक होगा। व्हील घुमाओ जी, हाँ व्हील घुमाओ फिर वो करना। 1 मिनट घुमाओ। नहीं चल रहा है, इसको लगाओ। थोड़ा 1 मिनट छोड़ो। ये बिल्कुल अंदर चलाया, पहले घुमाओ, घुमाने के बाद अंदर जाएगा ये। निकल। चेक करो ऊपर चल रहा है। 1 मिनट घुमाओ। हाँ सही है। ब्रेक दबा के ये बस सही है। ये कल ही चेंज करवाया ये, एसी का होंडा की डलवाया ये। और पाओगे। चल रहा है। हाँ चला।
नाज़रीन ये बाइक रेडी हो गई है, ये चेक कर रहे हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मेरे चैनल इरफान आशिक व्लॉग को सब्सक्राइब करें।